সো হেল্ল' গাইজ, বেক টু মাই ইউটিউব চেনেল। আজি আমি এন কোম্পানীৰ এই কীবৰ্ডটো লৈ পেলাই আহিছোঁ। ইয়াৰ আজি আমি ৰিভিউ কৰিম আপোনালোকক কি তাৰমানে এই कीबोर्ड कैसा है आप लोगों को मैं सब कुछ तमने कह दूंगा इस वीडियो में। इस वीडियो को देखकर आप लोग पहले ये देख लो ये कितना है, क्या है, और प्राइस भी देख लो। 699 यानी 700, और ये चाइना कंपनी का है, एन कंपनी का। तो चाइना का माल इतना भी अच्छा नहीं होता है, फिर भी मैं आपको बता देता हूँ। इसमें 1 ईयर्स वारंटी मिलेगा। चलिए इसको ओपन करते हैं। एन कंपनी का है, बहुत अच्छा है। मैं आज ही पिकअप हुआ है मेरे पास। चलिए इसको खोल के देखते हैं। मैं खोल रहा हूँ। इसके भीतर एन कंपनी का कीबोर्ड निकल गया है। सबसे पहले इसको साइड में रख देते हैं। चलिए अब कीबोर्ड को देखते हैं कैसा है। मैं इसका किडबैग हटा देता हूँ। यार किडबैगটো साइड কৰি দিলোঁ মই এতিয়া। এই कीबोर्डটো ইয়াৰ বিল্ড কোৱালিটি বহুত ভাল হয়। আপোনালোকে কিনিব খুজিলে या বাই কৰিব খুজিলে কিনিব পাৰে। আৰু ইয়াৰ ৱেটটো 200 গ্ৰাম মান হৈ যাব। মই এনেই আঞ্জাতত কৈছোঁ, আপোনাৰ বেছি হ'ব পাৰে, কমো হ'ব পাৰে। তাৰমানে 200 ধৰি লওক। তাৰপিছত ইয়াৰ कीबोर्डকেইটা টাইপিং কৰাত স্মুথ হয়, তাৰমানে ভাইব্ৰেট সাউন্ড নোলায়। আৰু আপোনালোকে ইয়াক কম্পিউটাৰ তাৰমানে ইউজ কৰিব পাৰিব, লেপটপত ইউজ কৰিব পাৰিব। USB হেৰি আছে, আৰু ইয়াৰ লগত আপোনাৰ ৱায়াৰ পাই যাব 1.5-2 মিটাৰ, লগভগ 1.5-2 মিটাৰ পাই যাব আপোনালোকে। USB হেৰি হয়। আৰু পিছফালে চকী দিয়া আছে, পিছফালে গাৰ্ড দিয়া আছে দুটা, অলপমান উঠাবৰ কাৰণে। এইকেইটা চাই লওক, টাইপিং কৰাত অসুবিধা নহ'ব বুলি এই গাৰ্ডকেইটা দিয়া আছে। ইয়াৰ আগফালে এটা চাই লওক, আপোনালোকক দেখাইছে এনেকৈ উঠাই দিব পাৰিব। আপোনালোকে চেনেলটোক লাইক আৰু এটা ছাবস্ক্ৰাইব, একটা কমেণ্ট কৰি দিব। प्लीज़ लाइक कमेंट एंड शेयर कर दीजिए। यार बिल्ड क्वालिटी बहुत। सो हेलो गाइस, ये जो कीबोर्ड आप लोगों ने देखा है, यदि इसको आप बाय करना चाहते हो तो आप लोग मुझे कमेंट कर सकते हो। मैं आपको DM में इसका लिंक भेज दूंगा, या मैं खुद भी आपका रिप्लाई करके वहाँ पर लिंक दे दूंगा। ठीक है। इसे ये जो कीबोर्ड है बहुत ही अच्छा है, आप लोग ले सकते हैं। मैंने 600 में लिया था। इसका प्राइस अप डाउन हो सकता है, 50-100 अप डाउन हो सकते हैं, फिर भी आप लोग ले सकते हैं। इस कीबोर्ड को आप लोग लैपटॉप, कंप्यूटर और मोबाइल में भी कनेक्ट करके टाइपिंग कर सकते हैं। इस